हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सर्दियों में होने वाली खांसी को कैसे ठीक किया जा सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं खांसी को कैसे ठीक किया जा सकता है। हल्दी यानी टर्मरिक एंटीसेप्टिक नेचर की होती है। इसमें अनेक बीमारियों को दूर करने की पावर होती है। सर्दियों में होने वाली खांसी को भी आप हल्दी से ठीक कर सकते हैं। इसे लेने का तरीका ये है कि आप पानी को बॉईल कीजिए, फिर इसमें हल्दी डालकर पी लीजिए। इससे सर्दी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके साथ साथ आप अदरक के रस में थोड़ा तुलसी का रस और थोड़ा शहद डालकर भी ले सकते हैं। यह उपाय भी खांसी को बहुत जल्दी ठीक करता है। पहले अदरक के रस को थोड़ा गर्म कर लीजिए, फिर इसमें तुलसी के पत्तों का रस और शहद मिलाकर रात को सोने से पहले लीजिए। अगर आप यह मेडिसिन सोने से पहले लेंगे तो आपको पूरी रात खांसी नहीं आएगी। फ्रेंड्स, आप इन टिप्स को फॉलो करके खांसी से निजात पा सकते हैं।